वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम याहिया है। मेरा आज होमरो का टेस्ट है। होमरो का पहला टेस्ट है। बेटा एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप हमें ये बताएं कि वॉलपेपर क्या चीज़ है। जो कंप्यूटर डेस्कटॉप और कंप्यूटर की बैकग्राउंड पे इमेज लगाई जाती है। शाबाश शाबाश, वेरी गुड जी। ठीक है, टाइप करना स्टार्ट करते हैं। शाबाश। शाबाश याहिया मीर, आपका स्कोर है 40। 40 से अगर ऊपर होता तो फिर आपके 20 नंबर होते, लेकिन अभी चूँकि 40 है, 40 से ऊपर नहीं है, तो आपको 25 में से 15 नंबर दिए जा रहे हैं। थैंक यू।